वो कौन सा एनिमल है जिसका यूरिन अंधेरे में चमकता है? एंड किस एनिमल का दूध गुलाबी रंग का होता है? और सिटी में ये छोटी सी बॉल क्यों होती है? सारे फैक्ट्स जानेंगे, लेकिन इससे पहले आपको बताना होगा कि आप अभी कौन सा फोन यूज कर रहे हो। एंड वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नंबर 1, बिल्ली एक ऐसा जानवर है जिसका यूरिन अंधेरे में चमकता है। नंबर 2, क्या आपको पता है दरियाई घोड़े के दूध का रंग गुलाबी होता है? नंबर 3, आपने बचपन में ये वाली सीटी जरूर बजाई होगी, पर आपने कभी गौर किया है कि सीटी में ये छोटी सी बॉल क्यों होती है? आखिर इस बॉल का काम क्या है? तो उसका एक नहीं बल्कि 2 काम है। सबसे पहले ये साउंड को अल्टर करती है, यानी जिससे साउंड थोड़ी सॉफ्ट हो जाती है, और ये साउंड को अल्टर करता है। और जब आप सीटी बजाते हो तो हर बार बजाने में अलग अलग साउंड आता है।